गुड मॉर्निंग. सो देर इज एक्सीलेंट न्यूज. द एक्सीलेंट न्यूज इज द कंट्री हैज अचीव्ड ट्रेड सरप्लस आफ्टर ए गैप ऑफ 18 ईयर्स. द लास्ट ट्रेड सरप्लस वॉज इन जनवरी 2002. नाउ व्हाट वी मीन बाय ट्रेड सरप्लस? ट्रेड सरप्लस मीन्स व्हेन एक्सपोर्ट्स आर हायर देन इम्पोर्ट्स. For country like India, it rarely happens. But this has happened among us, the COVID-19 situation in the month of June 2020. Now, if we look at the apparent figures, this appeared to be excellent news. But if we go deep into the figures, it is a not good news. Some economists call it unpalatable and temporary. Unpalatable means untasteful, not desirable, not good. Why? Because this trade surplus is not achieved on growth. This trade surplus has been achieved on degrowth. Degrowth means fall. It has been achieved on fall of exports as well as fall on imports. That means the activity in the country has come to such a low level that you are not able to export things and neither you require things. That's why you are not importing. That means this is a reflection of demand compression. And when demand compression happens in one country or number of countries, it is not good sign for economy. So if we look at the exports, the Indian exports have fallen by 12.41%, and mainly fall is in petrol product, textile, engineering goods and gem and jewelry. That means people engaged in these activities, those were exporters, they have lost. And that's why I call, or economists call, not in good taste. And on the other side, if we look at the imports have fallen by 47.59% to $21.11 billion. And 26 out of 30 items that we are usually importing has shown the negative trend. That means the raw material requirement by many industries have fallen. There may be consumption must have fallen, that people are not buying the goods. And so on. Some people may argue that it is a replaced by domestically manufactured goods. Theoretically, it sounds good. But once we will go through the data, when IIP is falling, when industrial production is falling, so it does not justify that there is an import substitution. There may be import substitution in some segments, but not broad-based. The broad-based picture is the consumption or manufacturing is suffering, and that's why the demand of imported goods have fallen, because imported goods not only involve the finished products, but it involves the raw material for many industries. So if there is an overall shrinkage in imports, it may be on account of demand of raw material by various industries might have fallen. So unless people go deep into the data, draw the inferences, we cannot say whether it is a good news or not a good news for the country when overall trade has fallen. So these figures would have looked positive when exports might have risen as well as imports have risen, or imports are stagnant. But such a drastic fall in both the segments is not a good sign as far as economy is concerned. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर आई है कि हमारे देश ने 18 वर्ष के अंतराल के बाद पहली बार ट्रेड सरप्लस को अचीव किया. अब जैसे ही ट्रेड सरप्लस आता है, लगता है बहुत ही सुखद खबर है. ट्रेड सरप्लस का मतलब है कि हम अब हमारे एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट से ज्यादा हैं.
पर कुछ इकोनॉमिस्ट इसको अनपैलेटेबल और टेम्परेरी कहते हैं। अनपैलेटेबल का मतलब है अनटेस्टफुल, इसका अर्थ है ये अच्छा नहीं है और ये अस्थाई है। वो ऐसा क्यों कहते हैं, इसको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार कई खबरें जो होती हैं हेडलाइन में बड़ी एक्साइटिंग होती हैं, पर जब हम उसके अंदर जाते हैं, गहराई में जाते हैं, तो हमें उसकी सच्चाई पता लगती है। अब अगर हम इन आंकड़ों को देखें तो ये आंकड़े कैसे अचीव हुए। 790 मिलियन डॉलर्स का ट्रेड सरप्लस हुआ है जून महीने के अंदर, अच्छी बात है, देश की फॉरेन करेंसी बची। पर अगर हम देखें तो ये अचीव कैसे हुआ है, जो हमारे निर्यात हैं, एक्सपोर्ट्स हैं, वो 12.41% घटे हैं, 21.41 बिलियन डॉलर्स पे पहुंच गए हैं। और इसमें जो घटा है वो किस वजह से हुआ है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, टेक्सटाइल, इंजीनियरिंग गुड्स, जेम एंड ज्वेलरी के एक्सपोर्ट से। दैट मीन्स जो लोग इन चीजों की मैन्युफैक्चरिंग में लगे हुए थे उनके अवसर घट गए, वो अपना माल बनाकर बाहर नहीं बेच पाए, तो जो उनको आमदनी होनी थी, जो उन्होंने रोजगार देना था, जो इन व्यवसाय से जुड़े लोगों को मुनाफा होना था, वो नहीं हुआ। जब ट्रेड श्रिंक हो रहा है तो ये किसी के भी हित में नहीं होता, ट्रेड का बढ़ना हर देश के हित में है, एक्सपोर्ट भी बढ़े, इंपोर्ट भी बढ़े। मगर अगर ये श्रिंके स्टार्ट हो गई, मींस हर कंट्री सिर्फ अपने लिए ही मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, दूसरे देश को नहीं भेज पा रहा है, तो वो धीरे धीरे जो हमारी इकोनॉमी है वर्ल्ड की, वो श्रिंक होती चली जाएगी। और ये श्रिंक होना किसी भी लिहाज से अच्छा सिम्टम नहीं है। दूसरा हमने क्या किया, इम्पोर्ट घट गए हमारे, इम्पोर्ट कितने घट गए, 47.59%, और कहाँ पहुंच गए, 21.11 बिलियन डॉलर में। अब इम्पोर्ट का घटना तो अच्छी बात है, इसका मतलब हम इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन इस्तेमाल कर रहे हैं, पर ये वास्तव में ये नहीं है। अगर हम इसकी गहराई में जाएंगे तो क्योंकि IIP में भी फॉल है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में भी फॉल है, तो इसका मतलब जो देश में इतना उत्पादन नहीं हुआ है कि उसने इम्पोर्टेड गुड्स को रिप्लेस कर लिया, पर वास्तविकता ये है कि जो रॉ मटेरियल इम्पोर्ट हो रहा था वो शायद कुछ फैक्ट्रीज में, क्योंकि प्रोडक्शन नहीं हो रही तो उन्होंने रॉ मटेरियल इम्पोर्ट नहीं किया। कुछ जो क्रूड ऑयल में प्राइस गिरी है उससे ये फिगर डाउन हो सकती है। इसके अलावा कुछ ऐसी आइटम्स हैं, लोगों की इनकम्स गिर गई हैं, नौकरी से बाहर हो गई या उनकी कंजम्पशन घट गई हो, उन्होंने इम्पोर्टेड गुड्स कंज्यूम ना की हो। तो जब तक इन आंकड़ों की गहराई में नहीं जाएंगे, जब तक इन आंकड़ों की फाइन ट्यूनिंग में नहीं जाएंगे, तो इन आंकड़ों को अच्छा आंकड़ा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि 26 ऐसी आइटम है 30 में से जो मेजर इम्पोर्ट होती हैं, उन सब में इम्पोर्ट फॉल हुए। और इसीलिए जो इकोनॉमिस्ट है वो इस खबर के बावजूद चिंतित है, जबकि ट्रेड सरप्लस हो तो खुश होना चाहिए भारत जैसे देश के अंदर, जहां हमेशा ट्रेड डिफिशिट होता है, तो ट्रेड सरप्लस होने से हमें खुशी होनी चाहिए, पर इसमें खुशी नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही, क्योंकि एक्सपोर्ट भी गिरे है, इम्पोर्ट भी गिरे है। इसका क्या मतलब हुआ कि जो लोग एक्सपोर्ट बिजनेस में है उनका भी बिजनेस नीचे आ गया, और जो इम्पोर्ट बिजनेस में है उनका भी बिजनेस नीचे आ गया, और जो फैक्ट्रियां इम्पोर्ट करती थी रॉ मटेरियल को, क्योंकि उनका माल नहीं बिक रहा इसलिए कच्चा माल नहीं खरीदा, इसलिए उनको भी नुकसान है। तो ये बहुत समझने वाली बात है कि क्या ट्रेड का गिरना किसी देश के लिए अच्छा सिम्टम है या नहीं है, क्योंकि ट्रेड एक साइड नहीं होता, ट्रेड दोनों चीजों से जुड़ा हुआ है, एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट। और कई कंट्रीज के अंदर हमारी एक्सपोर्ट की गुड्स इसीलिए एक्सेप्ट की जाती है कि उन देशों से हम कुछ इम्पोर्ट कर रहे हैं, अगर हम उन देशों से इम्पोर्ट करना छोड़ देते हैं तो उन देशों में हम एक्सपोर्ट भी नहीं कर सकते अपनी गुड्स। तो दोनों सतह का, एक्सपोर्ट का राइजिंग ट्रेंड और इम्पोर्ट का राइजिंग ट्रेंड, एक हेल्दी ट्रेंड कहलाता है। दैट मीन्स यदि हमारे एक्सपोर्ट ज्यादा बढ़े और इम्पोर्ट कम बढ़े, और दोनों बढ़े, तो ये इकोनॉमी के लिए एक अच्छा साइन माना जाता है। दोनों का श्रिंक हो जाना, जैसे इस केस में हुआ है कि एक्सपोर्ट्स भी गिरे, इम्पोर्ट उससे भी ज्यादा गिर गए, तो इसको इकोनॉमिस्ट अच्छा नहीं मानते हैं,
क्यों नहीं मानते हैं? क्योंकि जो अपॉर्चुनिटीज हैं प्रोडक्शन की, जो अपॉर्चुनिटीज हैं माल को बाहर भेजने की, वो घटी हैं। तो जो इन बिजनेस से रिलेटेड लोग हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड है, इनको वेरियस फैसिलिटीज दे रहे हैं, उन दोनों का बिजनेस गिर गया। दैट मीन्स उनकी इनकम जनरेशन कैपेसिटी घट गई है और वो अल्टीमेटली इकोनॉमी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं। तो इसीलिए इस डेटा को बहुत केयरफुली एनालाइज करने की जरूरत है सभी इकोनॉमिस्ट के द्वारा, कि क्या स्टेप्स लिए जाएं कि दोनों चीजों को रिवाइव किया जाए। मतलब झटके से इंपोर्ट को गिरा देने से या झटके से एक्सपोर्ट को नीचे लाना और उससे ट्रेड सरप्लस आना अपने आप में अच्छा साइन नहीं है। ये मैं इसलिए दोनों पक्ष रख रहा था ताकि आपको पास ग्रुप डिस्कशन के लिए, अन्य विषयों के लिए एक अच्छा मटेरियल रहे। गॉड ब्लेस यू ऑल।